सेल्फ प्रोफेसर डॉक्टर दीपक सिंह, एलाइड साइंस स्पेशलिस्ट, फोर्थ हार्ट साउंड। सबसे पहले ये जानना चाहते हैं हार्ट साउंड क्या होता है। हार्ट एक पंपिंग ऑर्गन है। इसका काम क्या होता है? ब्लड को रिसीव करना, ब्लड को रिलीज करना। तो ब्लड को रिसीव और रिलीज करते समय ब्लड और हार्ट के बीच में एक साउंड बनता है जिसको हम हार्ट साउंड बोलते हैं। ये कैसे बनता है? यह हार्ट साउंड दो चीज से डेवलप होता है, भाल्व से और वाल्व से। तो भाल्व और वाल्व से कैसे बनता है? तो भाल्व से हम बताए थे आपको, हार्ट साउंड जो होता है ना, वो दो वेराइटीज के होते हैं, फर्स्ट हार्ट साउंड, सेकेंड हार्ट साउंड। तो फर्स्ट हार्ट साउंड जो होता है वह एवी भाल्व के क्लोज होने से होता है। दोनों एवी भाल्व क्लोज होता है तो फर्स्ट हार्ट साउंड बनता है, जिसको हम लब कहते हैं। और सेकेंड हार्ट साउंड सेमिलर भाल्व के क्लोज होने से जब साउंड बनता है उसको सेकेंड हार्ट साउंड बोलते हैं, जिसको हम डब कहते हैं। तो यहाँ पे दो तरह के साउंड होते हैं, लब साउंड एंड डब साउंड बोलते हैं। तो लब साउंड किसके वजह से हुआ? एवी भाल्व के बंधन से। डब साउंड कब होता है? सेमिलर भाल्व के बंद होने से। लेकिन अब यहाँ पे बात करते हैं हम लोग फोर्थ हार्ट साउंड के बारे में। थर्ड हार्ट साउंड कब बनता था? वेंट्रिकल के वाल के वजह से, रैपिड फीलिंग के कारण। लेकिन फोर्थ हार्ट साउंड की बात चलते हैं। फोर्थ हार्ट साउंड जो होता है ये वेंट्रिकल के डायस्टोल के इंड स्टेज में बनता है। वेंट्रिकल के डायस्टोल के इंड स्टेज में बनता है। कब? जब ऐसे नोड से जब इंपल्स जनरेट होती है तो उस समय एट्रियम सिस्टोल होता है। याद रखना होगा क्या बोल रहे हैं? जब ऐसे नोड से इंपल्स बनता है तो एट्रियम सिस्टोल होता है, फ्रीक्वेंटली सिस्टोल होता है, हाई प्रेशर से सिस्टोल होता है। तो एट्रियम के सिस्टोल के समय एट्रियम का ब्लड कहाँ पे? वेंट्रिकल में आता है। तो यहाँ जो एट्रियम जो सिस्टोल होता है तो ये जो एट्रियम का वाल एक ब्लड पे एक फोर्स लगाता है। याद रखना होगा, एट्रियम के सिस्टोल के समय एट्रियम के ब्लड पर एक फोर्स लगाता है, जिस फोर्स के चलते एक साउंड बनता है, टैग। साउंड का कैरेक्टर होता है टैग जैसा, जिसको हम बोलते हैं फोर्थ हार्ट साउंड। याद समझ आ गया? फोर्थ हार्ट साउंड आखिर हम सुनते कहाँ पे हैं? तब फोर्थ हार्ट साउंड को सुनते हैं, जैसे थर्ड हार्ट साउंड यहाँ पर सुनते हैं, तब फोर्थ हार्ट साउंड जो होता है हम लोग इसी एरिया में सुनते हैं। इस एरिया में थर्ड फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में हम लोग फोर्थ हार्ट साउंड को सुनते हैं, टैग बोलते हैं इसको हम। तो कैसे हुआ? इसका कॉज क्या हुआ? इसका कॉज होता है एट्रियम के सिस्टोल के समय एट्रियम का वाल जब इस ब्लड पे फोर्स लगाता है एट्रियम के ब्लड पे, तो एक साउंड बनता है जिसको हम फोर्थ हार्ट साउंड या टैग बोलते हैं। ये जो साउंड होता है, इस साउंड का जो टाइम होता है, ये टाइम कितना होता है? 0.02 से 0.04 सेकेंड होता है। इसका फ्रीक्वेंसी जो होता है ना, या 1 से लेके 4 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी होता है, फ्रीक्वेंसी है ना। और ये अब क्या बात करते हैं कि ये बनता क्यों है? तो बच्चों में, एथलीट्स में ये नॉर्मली सुनाई पड़ता है, लेकिन जब ये सुनाई पड़ता है किसी किसी पेशेंट में तो इसका मतलब वहाँ पे कोई डिजीज होता है। कब सुनाई पड़ता है ये? जब एट्रियम का वाल जब इसमें जब बड़ा हो जाता है, जो एट्रियम होता है ये साइज इसकी क्या आते हैं? एट्रियम हाइपरट्रोफी, या फिर यहाँ पर सेप्टम में बाय द वे डिफेक्ट है, एट्रियम सेप्टल डिजीज होती है, इसमें भी सुनाई पड़ता है इसमें। या फिर अगर ब्लड का वॉल्यूम ज़्यादा हो जाता है उसमें भी सुनाई पड़ता है, हाइपरथायराइडिज्म में सुनाई पड़ता है, स्ट्रेस या इमोशन में सुनाई पड़ता है। ये सब में आपको फोर्थ हार्ट साउंड आपको सुनाई पड़ता है। चूंकि यह वाल से बना है ना, तो यह ब्लड का वॉल्यूम ज़्यादा रहेगा तब भी सुनाई पड़ता है। माइटल वाल्व स्टेनोसिस होने पे सुनाई पड़ता है, माइटल वाल्व प्रोलैप्स होने पे सुनाई पड़ता है। ऐसे बहुत सारे डिजॉर्डर होते हैं जिसमें आपको टैग साउंड सुनाई पड़ता है। ये था आपका फोर्थ हार्ट साउंड। तो आप इसमें अगर कोई क्वारी होगा आप जरूर बात करेंगे। हम प्रीवियस वीडियो में फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड सारे हम लोग हार्ट साउंड के बारे में बता चुके हैं। अगर किस तरह का क्वेश्चन होगा आप जरूर क्वेश्चन करेंगे, बाकी बातें चलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।